डीमार्ट में कौन सी चीज़ें 100 रुपये से भी कम में आपको मिल जाएंगी। ये ग्लास वाला जार आपको मिल जाएगा 89 रुपीज़ में। एलईडी कैंडल है 20 रुपीज़ में। और ये बाउल आपको मिल जाएगा 19 रुपीज़ में। यहाँ पर ये सेट पूरा रबर का 35 रुपीज़ का है। ये क्लिप सेट है 29 रुपीज़ में। और नल कटर है 39 रुपीज़ में। गणेश जी के आइडल आपको 99 रुपीज़ में मिल जाएंगे। ये हैंडमेड लटकन है 49 रुपीज़ का। ये स्विंग किट है पूरा 99 रुपीज़ का। और भी ऐसे वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय।